अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑटो टिप्स। तो आज हमारे पास होंडा N1 660 सीसी गाड़ी है। तो गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। गाड़ी सेल्फ ले रही है, चेक करें, लेकिन फ्राई व्हील भी गाड़ी का घूम रहा है लेकिन इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा। इंजन ही गाड़ी का घूम रहा है लेकिन खाली फ्राई व्हील सेल्फ घुमा रहा है। तो फॉल्ट आपके साथ शेयर करते हैं। क्लाइंट कह रहे हैं पहले हल्की हल्की इसमें आवाज़ आ रही थी, तो गाड़ी में एकदम ही गाड़ी रुक गई है। तो गाड़ी ने गेयर लेना छोड़ दिया है और गाड़ी उसके बाद स्टार्ट नहीं हुई। तो गाड़ी हमारे पास लेके आए टो करके। तो गाड़ी का फॉल्ट चेक किया आपके सामने, ये इसका फ्राई व्हील प्लेट है, इसको फ्राई व्हील प्लेट बोलते हैं, ये टूट गई है। तो क्लाइंट कह रहे हैं पहले इसमें हल्की हल्की आवाज़ आ रही थी, तो इसको हम स्पीड पे लेके गए हैं, 40-50 पे जब गई है तो एकदम ही गाड़ी में आवाज़ आई है, गाड़ी रुक गई है। तो ये चेक करें, इसका फ्राई व्हील प्लेट टूट गई है। तो इसको हम चेंज करेंगे इंशाल्लाह, जो हमारी गाड़ी में मसला आ रहा है वो सॉल्व हो जाएगा। तो ये इसमें जेन्युइन काबली लगाएंगे तो गाड़ी में जो मसले आ रहे हैं वो सारे सॉल्व हो जाएंगे। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।